हाँ तो बाबा लोग दिन भर किए अपन विश्राम, मिला अपन को सीधे शाम को काम। ये भर्रा अपना पहला चक्कर लेता, जो कि जाना है इंदिरा नगर। ये हो गई इंदिरा नगर में बाबा खाली। अब भाग के आए हम दूसरे चक्कर के लिए, वो भी शाम ही को, रात होने लगी थी बाबा। ये डस्ट भर रही, ये भी इंदिरा नगर जाएगी। दोनों चक्कर का 300 मिला बाबा। टोटल आज दिन में कमाए 600 रुपये। 600 रुपये कमाए। अब देखते हैं कल कितना कमाएंगे। तुम्हें भी देखने तो वीडियो का लाइक जो करो और फॉलो करो हमें।